बुद्धि बहुत तेज है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दिल गलती कर बैठा है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। घंटी बजाकर आपका जगाए या लाउड स्पीकर पे आवाज दे। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। मैं तो डर गई। मैंने